नेपोलियन हिल ने कहा था, टालम टोल के ऊपर एक बात, मतलब प्रोकास्टिनेशन के ऊपर ये बात है। यह असफलता के सबसे आम कारणों में से एक है। टालम टोल करने वाला बूढ़ा आदमी हर इंसान की छाया में खड़ा रहता है और इंतजार करता है कि कब उसे सफलता के अवसर को बिगाड़ने का मौका मिले। हम में से अधिकांश लोग जीवन भर असफल होते रहते हैं क्योंकि हम किसी महत्वपूर्ण कार्य को शुरू करने से पहले सही समय का इंतजार करते हैं। इंतजार मत कीजिए, समय कभी पूरी तरह से सही नहीं होगा। जहां आप खड़े हैं वहीं पर शुरू कर दीजिए और आपके पास जो औजार हैं उन्हीं से काम करना शुरू कर दीजिए। जब आप आगे बढ़ेंगे तो बेहतर औजार आपको अपने आप मिल जाएंगे। तो गाइज, ये जो मैसेज है, इस मैसेज को मैं इसलिए स्टार्टिंग में रीड करके बता रहा हूँ कि कोई भी काम किसी भी लेवल का आप करना चाहते हो तो वो हमारे दिमाग में ज़रूर होता है, लेकिन क्या है, हम उसको कहीं ना कहीं टालते रहते हैं। इसमें वही कहना चाह रहे हैं नेपोलियन हिल कि आप बस स्टार्ट कर दो। आपको अपने आप आगे जो भी रिसोर्सेस हैं वो आपको मिलते चले जाएंगे। जैसे मेरा भी वो है, मैं भी जस्ट स्टार्ट कर रहा हूँ। मेरे बस माइंड में था कि मेरे को करना है, सो मैं कर रहा हूँ। मैं बस अपने घर से सिंपली अपने फ़ोन से ये वीडियो बनाना स्टार्ट कर रहा हूँ। मैंने कोई सेटअप नहीं किया, बस मैंने स्टार्ट कर दिया है। और मैं अपना थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं इसमें कि मैं एक एंटरप्रेनर हूं जो कि मोबाइल सर्विस में मोबाइल रिपेयरिंग के फील्ड में अपने बिजनेस को ऑटो पायलट ले जा चुका हूं। मतलब मैंने अपना काम को पूरे तरह से सिस्टमाइज्ड किया है जिससे मैं पूरी तरीके से फ्री रहता हूं। और बस मैं वो शेयर कर रहा हूं आप लोगों से कि आप अपने इस बिज़नेस को कैसे ऑटो पायलट कर सकते हैं। मैंने इसके लिए काफ़ी सारा स्टडी किया है, लर्न किया है मेंटर्स से, एंड प्रैक्टिकली उस सब को अप्लाई करके एक्चुअल में रिपेयर बिजनेस, जो कि काफ़ी कईयों को तो कोई यकीन ही नहीं करता कि ये ऑटो पायलट भी हो सकता है। बट गाइज, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये पॉसिबल है। आगे चल के मैं अपना पूरा सेटअप दिखाऊंगा, पूरा सिस्टम बताऊंगा कि कैसे मैंने किया, कैसे पूरा वर्क कर रहा है, कैसे मेरी पूरी टीम काम कर रही है। सो बेसिकली सिस्टम जो चीज़ है वो, अगर मैं आपको बेसिक उसका बताऊं कि सिस्टम जो है वो बनता है कुछ कंपोनेंट्स से। कंपोनेंट्स इन द सेंस ये है, आपका जो पूरा जो काम है वो एक्चुअल में कैसा किया जाना है, एग्जैक्ट, जिसकी समझ आपको सबसे पहले लेवल पे होनी चाहिए कि आपका काम है क्या और उसको कैसे करते हैं। जब तक आपके में ये क्लियरिटी नहीं है तो ये शुरुआत करना ही आपके लिए बहुत ज़्यादा बड़ा टास्क है, क्योंकि आप ऑटो पायलट का बात कर रहे हो, सिस्टम बनाने का बात कर रहे हो, सोच रहे हो। उसके लिए ये बेसिक आपको पता ही होना चाहिए कि आपका काम क्या है भाई। जैसे मान लो एक चाय बनाने का सिस्टम है ना, वो भी पूरा का पूरा अपने आप में सिस्टम है जो आप एक प्रोसेस फॉलो करते हो जिसके बाद उसका रिजल्ट निकलता है। जैसे मान लीजिए आपको चाय बनाने के लिए, अब जैसे आप दूध की चाय पीते हो तो ये दूध डालोगे, ठीक है, उसके बाद जो शक्कर डालोगे, आपके मिठास के ऊपर आप शक्कर को डालोगे, है ना, उसको एक हीट करोगे, एक टेम्परेचर के बाद में वो ऊपर आएगा। देन उसके बाद आप गैस को कम करके अब अपने हिसाब से आप थोड़ा जैसा आउटपुट चाहते हो, मेन क्या है, आउटपुट आप कैसा चाहते हो उसके अकॉर्डिंग प्रोसेस डिज़ाइन होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि चाय बनता कैसे है। उसी तरह से जैसे आप रिपेयर कर रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि रिपेयर होता कैसे है, क्या उसके ज़रूरी कंपोनेंट्स हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप एक स्क्रीन लगा रहे हो मोबाइल का, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए, जैसे सबसे सिंपल बात करते हैं, रेडमी नोट 4 का आप स्क्रीन चेंज कर रहे हो, जो कि ऑलमोस्ट ऐसा मेरे को नहीं लगता कि अगर कोई रिपेयर करता है या किया हुआ है तो उसको पता ना हो कि रेडमी नोट 4 को कैसे खोलते हैं, कैसा उसका स्क्रीन चेंज करते हैं। तो
आप जैसे सपोज Redmi Note 4 को आप खोलोगे तो आपको पता है कि पहले आप उसका बैक कवर निकालोगे, ठीक है, उसका जो फिंगरप्रिंट है वो निकालोगे, स्क्रूज खोलोगे, मदरबोर्ड डिस्कनेक्ट करोगे, बैटरी निकालोगे। बैटरी भी निकालने का अपना प्रोसेस है कि आप उसमें प्लास्टिक का जो है उससे आप प्लास्टिक के थ्रू और फेल्कॉन के थ्रू आप निकाल करके उसको वो कर रहे हो ताकि सेफ्टी, जैसे कि आप इसमें कहीं ट्वीज़र ना इंजेक्ट कर दो जिससे कहीं बैटरी में लीकेज फट ना जाए, है ना। तो एक एक चीज़ आप ध्यान रखते हुए निकालोगे। देन उसको हीट कर रहे हो, चाहे हॉट एयर गन से करो या फिर सेपरेटर से करो, आप हीट कर रहे हो। देन उसके बाद उसको खोले, है ना, फेल्कॉन लगा करके जो भी जैसे भी पत्ते से हैं आप खोले। देन उसके बाद आप रखे उसकी स्क्रीन को साफ़ करोगे, ठीक। देन उसके बाद आप कॉम्बो है जो आप जो भी लाए हो मार्केट से या ओरिजिनल, उसको आप पहले चेक करोगे। चेक करने के बाद फिर आप उसको लगाओगे, मतलब ग्लू लगाओगे। देन उसके बाद फिर आप उसको स्क्रीन को फिट करोगे। देन उसके बाद पूरा स्क्रू को वापस पैक करोगे, मदरबोर्ड लगा करके बैक कवर लगाओगे एंड देन उसको रबर से बांधोगे या जो भी आप टेप लगाते हो अपने अपने हिसाब से वो चीज़ आप करोगे। ओके, तो ये आपको ये पता है कि ये काम ऐसा है। उसके बाद ही जब आप पूरा क्लियरिटी के इस काम को ऐसे करते हैं, देन उसके बाद उसका होता है प्रोसेस डिज़ाइन, ठीक है। हमको ये ध्यान में रखना है कि ये जो काम है ये हमको हमारा जो आउटपुट है वो ध्यान में रखना है कि हमको ये मान लीजिए 30 मिनट में आपको बनाना है या बनवाना है, तो ये आपका आउटपुट है, ठीक। आपको क्वालिटी अच्छे से रिपेयर करके देना है। आपका स्क्रीन में कहीं कोई दाग ना है, ये सब आप उस बात को, ये सब आपका आउटपुट है कि आपको कैसे, जैसे उसमें मैंने आपको चाय वाला एग्जांपल दिया, किसी को मीठा पसंद है, किसी को, आप क्या चाहते हो, आप चाहते हो कि ये ऐसे तरीके से हो, ऐसा मिले, इतने देर में मिले। तो वैसे ही वो आउटपुट आपके दिमाग में रखते हुए आपको क्या करना है कि आप क्या करोगे उसको टुकड़ों में बांटोगे। ओके, काम को टुकड़ों में बांटोगे कि पहले ये है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये है। सपोज पहले है डिसेंबली, आप क्या करोगे उस फ़ोन को पहले डिसेंबल करोगे, ठीक है। डिसेंबल करने के बाद वो पूरा डिसेंबली में आपका बैक कवर टू फिंगरप्रिंट टू मदरबोर्ड ये आ गया, ठीक है। उसके बाद स्क्रीन खोलने का जो प्रोसेस है उसको आप पूरा प्रॉपरली जैसे कि ये आप फेल्कॉन अब यूज़ करोगे, इसको अब यूज़ करोगे, इसको अब यूज़ करोगे, इसको अब यूज़ करोगे और अलग करोगे ये, ठीक है। देन उसके बाद क्लीन करोगे। ये जो है इसको आप बांटोगे प्रॉपर कि पहले ये है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये है, ठीक है। उसके बाद फिर चेकिंग का प्रोसेस है, फिर चेक ऐसे करते हैं। ओके, ये सब करने के बाद फिर फिक्स ऐसे करते हैं, फिक्स ऐसे करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको डॉक्यूमेंट में उतारना है। ओके, डॉक्यूमेंटेशन बोलते हैं इसको। डॉक्यूमेंटेशन करोगे, आप जो भी जानते हो वो आना चाहिए पेपर पे, ठीक है। अगर वो पेपर पे आप नहीं उतार पा रहे हो मतलब आपको उसके क्लियरिटी में कमी है। आपको अपने काम को पेपर पे उतारना आना चाहिए, तब आप इस चीज़ को कम्युनिकेट कर पाओगे अपने टीम मेंबर से, जिससे भी आप करना चाहते हो उससे। वो पढ़ेगा, देन उसके बाद उसको समझ आ रहा है तो ये एक प्रोसेस डिज़ाइन हो रहा है, अगर वो काम कर पा रहा है तो। ओके, ये आपको मैंने बस बेसिक सा एक बताया है। आगे चल के हम लोग बहुत डीपली देखेंगे कि कैसे बनता है और बहुत मज़ा आएगा, है ना, जब एक्चुअल में प्रैक्टिकली आपका जो चीज़ें हैं वो चेंज होंगी एंड आपके पास समय जब बचने लगेगा ना, जो अभी कंडीशन है, जैसे अभी बारिशों का सीज़न चल रहा है, ये आप सब जानते हो कि ये सीज़न है मोबाइल रिपेयर वालों का। पानी में भीगेगा तो जाहिर सी बात है ख़राब होगा, लोड बढ़ेगा। तो कोई होता है स्क्रीन लेवल पे, कोई होता है सर्किट लेवल पे, कोई होता है आईसी लेवल पे, तो वो मिक्स हो जाता है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हॉच पॉच हो जाता है सब कि कब क्या करूं, कब क्या नहीं करूं, किसको कब किस चीज़ के लिए बोलूं, किसको कब किस चीज़ के लिए भेजूं, है ना, किसका कितना पेमेंट देना है, हर चीज़ इसका पार्ट है। ये मत सोचिए कि सिर्फ रिपेयरिंग का जो मैं खोलने वाला प्रोसेस बताया वही नहीं, आपका जो 4 सबसे मेन लोग को आपको मैनेज करना है वो है, पहला है आपके कस्टमर, सबसे पहले पॉइंट पे आते हैं। दूसरा है आपके एम्प्लॉयज़ जो आपका साथ देंगे इस पूरे ऑपरेशन में। तीसरे हैं आपके वेंडर्स जो आपको सप्लाई करेंगे इन्वेंट्री। चौथे हैं आपके लेंडर्स जो आपको मकान, जो भी आप जो मतलब जो शॉप पे हो उसको जो रेंट दिए, ये चारों लोगों को आपको कॉन्स्टेंटली वैल्यू एडिट करते हुए इनको मैनेज करना है और ऐसा सिस्टम डेवलप करना कि कंटिन्यूअसली सब काम एक साथ ऑटोमेटिकली होता जाए। इसके और भी कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि ऑपरेशन के साथ जुड़ा हुआ है मार्केटिंग, कैसे आप अपने आप को मार्केट कर सकते हो, कैसे आप अपना अकाउंट बना सकते हो, कैसे आप अपना इन्वेंट्री, ये सब कुछ एक एक पूरा
मिला हुआ चीज़ है, ये सब एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंट है। ओके, जैसे आईसी है ना, आप लोग आईसी जानते हो, आईसी फुल फॉर्म क्या है? इंटीग्रेटेड सर्किट। वो बहुत सारे सर्किट का मिश्रण है जो एक टास्क को फाइनली डन करता है। वैसे ही आपका जो सिस्टम है वो बहुत सारे कंपोनेंट्स का मिश्रण है जो आपका जो नीडी आउटपुट है उसको वो पैदा करता है। ठीक है, तो इस चीज को आपको स्टेप बाय स्टेप समझना होगा एंड अप्लाई करना होगा। जब एक्चुअल में वो आपका सिस्टम जब वर्क करना चालू करेगा, तब जो आपको सबसे मेन चीज जो चाहिए वो है समय और पैसे का फ्रीडम। ये आपको और कोई नहीं दे सकता, ये आपको अपने लिए खुद ही बनाना है। मैंने किया, मैं अपना ये एक्सपीरियंस आप लोग से शेयर करूंगा। एंड अगर कोई आपके लाइफ में प्रैक्टिकली चेंजेस आता है तो आप इस आगे जो वो है उसको आगे बढ़ाइएगा। अगर प्रैक्टिकली कुछ टाइम के बाद, मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि आज आप किए और कल आ गया चेंजेस, ऐसा नहीं होने वाला। आपको अगर एक्चुअल में अपने बिजनेस को ऑटो पायलट पे ले जाना है और आपको टाइम फ्रीडम, ये और ये जो मैंने बोला, आपको पैसा आप जो चाहते हो जिस लेवल पे उस लेवल तक जाना है, तो यू नीड पेशेंस। आपको पेशेंस रखना होगा, लर्न करना होगा, चीज़ों को सीखना होगा कि कैसे सिस्टम एक बनता है, कैसे एक सिस्टम आप डेवलप कर सकते हो, अपने आप को कैसे ऑटो पायलट कर सकते हो। ओके गाइस, तो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद मैं कुछ और वीडियोस डालूंगा, उस पर आपको समझ में आता जाएगा कि हाँ ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। ये मेरा फर्स्ट वीडियो है। देन मैं भी क्लियरिटी अपना लाता जाऊंगा एंड अपना जो बेस्ट है मैं सर्व करने का पूरा कोशिश करूंगा सिस्टमेटिकली। ओके, थैंक यू।